औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एस कैटरिंग की तरफ से तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान मुबारक। उम्मीद करते हैं कि आपका रमज़ान बेहतरीन तरीके से गुजर रहा होगा। आज आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं एक बड़ी यूनिक और बेहतरीन सी रेसिपी, जो कि आप जो है शहरी में जब खाएंगे इसको तो बड़ा बेहतरीन लगेगा ये। अच्छा जी, ये आपको जो बॉयल होते हुए नज़र आ रहे हैं ये शलजम है। इसकी ग्रामेज है 1 किलो। शलजम दो तरह के होते हैं, एक देसी शलजम होता है, एक वलैती शलजम होता है। जो वलैती शलजम होता है वो थोड़ा सा जो है आपको उसका कलर जो होगा वाइट कलर का और पर्पल कलर का होगा, और जो देसी शलजम होता है वो जिस तरह हल्दी का कलर होता है लाइट येलो उस तरह का कलर होगा। तो ये जो है ये वलैती शलजम है। इसके अंदर जो है हम बताएंगे आपको कि ये यूनिक किस तरह बनेंगे। ये देखें जी, सबसे पहले आपने इसको काट के इस शेप में आपने काटना है। आपको शेप भी दिखा देते हैं। ये देखें जी, इस शेप में आपने इसको काटना है और इसको सारे को काट के बॉयल करने के लिए रख देना है। जब ये बॉयल हो जाएंगे तब आपको बताएंगे कि इसके बाद क्या करना है, और दूसरी तरफ आपको बताते हैं कि इसका मसाला किस तरह बनेगा, और मटर की ग्रामेज भी आपको बताएंगे। सबसे पहले ये बॉयल होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शलजम तब तक हमारे जो है बॉयल होंगे तब तक हम अपना मसाला तैयार करेंगे। ये देखें जी, एक प्याज, इस प्याज की ग्रामेज आपको बता दें, ये कुछ तकरीबन हमारे पास जो है 80 ग्राम के करीब प्याज है। इसको काट के फ्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 40% जब वीवर्स शलजम हमारे जो है बॉयल हो जाए, फिर ये देखें जी 1 पाव के करीब हमने मटर छील लेने हैं, वो भी इसके अंदर डाल देने हैं। ये देखें मटर भी इसके अंदर गए और ये अब दोनों चीज़ें बॉयल हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मसाला वीवर्स ग्राइंड होगा, ये देखें जी, ये आपको अदरक नज़र आ रहा है। इसकी ग्रामेज आपको बता दें, कोई 50 ग्राम के करीब अदरक है हमारा, 50 ग्राम के करीब लहसुन है, और ये कुछ 60 ग्राम के करीब हमारा टमाटर है, और 8 से 10 हरी मिर्चें हैं, और ये 5 ग्राम का हरा धनिया है। इस धनिया में से आधा धनिया हमने जो है ग्राइंड करना है और आधा अलहदा कर लेंगे। वो कटिंग करेंगे जब प्याज फ्राई हो जाएंगे तब डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स अब स्पाइसेस ऐड करेंगे। सबसे पहले जी हमने कनौर के क्यूब लेना है, ये लिया इसके अंदर। उसके बाद 1/2 टेबल स्पून हमने लेना है चाट मसाला, फुल टेबल स्पून हमने लेना है जी हल्दी का, 1/2 टेबल स्पून लेंगे जी ब्लैक पेपर, 1/2 टेबल स्पून हम लेंगे जी गरम मसाला, और 1/2 टेबल स्पून और 1 टेबल स्पून नमक लेंगे। नमक फिर दोबारा बाद में आपने फिर चेक कर लेना है। ये देखिए, उसके बाद हम जो चीज़ें ऐड करेंगे, 1 टेबल स्पून के करीब हमने अपना जो है कसूरी मेथी का डालेंगे। ये देखें, अब इसको जो है हम एक दफ़ा चला लेंगे ताकि ये मसाले में प्याज हमारे अच्छी तरह जो है घुल जाए, और फ्लेम अब आपने बंद कर देना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद भी जो हमने अपना हरा धनिया बचाया था वो इसके अंदर बारीक बारीक काटेंगे। फ्लेम अब बंद कर देना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी, उसके बाद हमारा जो मसाला ग्राइंड करने के लिए आपको बताया था सारी चीज़ें, लहसुन, अदरक, टमाटर, हरा धनिया, हरी मिर्चें, वो ग्राइंड हो चुका है। वो अब जी इसके अंदर डालेंगे हम, और अब जो है हम फ्लेम चूल्हे का जलाएंगे ताकि ये मसाला जो है अच्छी तरीके से पक जाए। और जैसे ही ऑयल ऊपर आना स्टार्ट हो, फिर दूसरी तरफ हमारे जो है ये देखें जी, शलजम भी जो है ऑलमोस्ट कोई 60% हो चुके हैं, मटर भी हो चुके हैं, तो वो फिर इसके अंदर ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें जी, इस तरह आपने जो है अब इसको मसाले को चलाना ताकि ये मसाला अच्छी तरह हर चीज़ का एक एक फ्लेवर अलग अलग आए। और शलजम आपने जब पक जाएंगे निकाल लें तो पानी उसका, ये देखें जी, ये पानी आपको बता दें कि बिल्कुल भी नहीं आपने डालना, क्योंकि ये पानी कड़वा होगा। इसको ड्राई करके आपने मसाले में डालना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद जी व्यूअर्स ये देखें जी, आपने कोई तकरीबन आधा पाव के करीब हमारे पास चिकन है, वो इसके अंदर ऐड कर देना। ये सिर्फ टेस्ट के लिए लाएगा।
जब मसाला इस स्टेज पे आ जाएगा तब आपने चिकन ऐड करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ना जी वीवर, ये सलजम अंदर जा चुके हैं। अब ये देखें जी, सलजम को हमने इस तरह पकड़ना ही है और यूँ हमने इसको जो है तोड़ के लाना है। ये बिल्कुल गला हुआ आलू की तरह, ये देखें गला हुआ। इसको हमने जो है बस मटर बचा के इसको यूँ यूँ तोड़ते रहना है। आप इसको अलग से भी कर लें या इसके साथ भी कर लें तो कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर मसाले में करेंगे तो जब ये टूटेगा तो मसाला जो है बीच में इसका जो है आएगा फ्लेवर, उसकी क्या बात होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह से ये देखें, जब ये इस स्टेज पे आ गई तो आपने जो चीज़ करनी है जो इसको यूनिक बनाएगी, 3 चम्मच आपने चीनी के लेने हैं, वो इसके अंदर ऐड कर देनी है और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे, दम वाली फ्लेम पे भूनना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, ये आपके शलजम मटर गोश्त रेडी है तकरीबन। बस अब आपने इसको दम पे लगा देना ताकि ये अच्छे तरीके से जो है भून जाए। ये रेसिपी लाजमी ट्राई करनी है, ट्राई करके हमें बतानी है। बड़ी यूनिक है और बड़ी डिफरेंट है, आपको ज़रूर मज़ा आएगा। इसी तरह हमें जो है सपोर्ट करते रहें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना ढेर सारा ख्याल रखें। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।